દાદરા નગર હવેલી અને દમણ દીવના પ્રશાસક પ્રફુલભાઈ પટેલની અધ્યક્ષતામાં આગામી માર્ચ મહિનાના સપ્તાહમાં દેશના વડાપ્રધાન નરેન્દ્રભાઈ મોદીની મુલાકાતને લઈ સંવાદ સભાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં પ્રદેશના જનપ્રતિનિધિ વિવિધ સમાજના પ્રતિનિધિ હોટેલ એસોસિએશન એનજીઓ ઉદ્યોગપતિ વેપારી સંઘ અને દાનહ દમણ દીવના અધિકારી અને કર્મચારી ઉપસ્થિત રહ્યા હતા सबसे पहले तो यह हम सभी के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि हमारा सौभाग्य है कि पिछले नौ वर्ष में सातवीं बार प्रधानमंत्री जी हमारे इस छोटे से संघ प्रदेश में पधार रहे हैं ये हम सभी का हमारा सौभाग्य है क्या आज जिस दिशा में हमारा दादरा नगर हवेली जो संघ प्रदेश पड़ रहा है संपूर्ण भारत में आज दादरा नगर हवेली ने तो अलग ही अपनी पहचान बना ली है और इसके लिए मैं हमारे आदरणीय एडमिनिस्ट्रेटर से आभार करूंगी कि जो आज विजनरी डेवलपमेंट आज हम हमारे साथ में देख सकते हैं नरेंद्र जी भी उन्भावित है और इसे ये कार्य इतने सफलता आगे बढ़ रहा है मैं आपके ज़रिए से यही लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि भारी से भारी मात्रा में डेट जैसे ही फाइनल होता है तभी आइए जिला पंचायत ग्राम पंचायत सभी मीटिंग्स लेंगे पंचायतों में मीटिंग्स होगी और लोगों को बताया जाएगा तो सभी अपना साथ दें और प्रधानमंत्री जी का आशीर्वचन और आशीर्वाद लेने जरूर आएंगे आप सबको पता है कि हमारा जो प्रदेश है वो एक छोटा सा संघ प्रदेश है यहाँ पर भूतकाल में आ, मंत्री तक का आना एक बहुत बड़ी और अहित बातें बन जाती थी लेकिन जब से प्रफुल पटेल यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में पदभार संभाला है तो उनके जो निजी संबंध है पीएमओ के साथ और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के साथ हमें इसका बहुत लाभ मिला है और आज ऐतिहासिक पल है कि इतने आन में चौथी बार प्रधानमंत्रालय में आए और मैं समझता हूँ कि इस बार का जो दौरा है वो बहुत विशेष है आ, अब नजदी समय में कोई इतना बड़ा प्रोजेक्ट दिख नहीं रहा है तो शायद प्रधानमंत्री जी का यहाँ आना बहुत जल्द वापस होगा और जो मेडिकल कॉलेज जो बनाए सेंटर वो एक बहुत ऐतिहासिक उपलब्धि है दादरा नगर वाली और लाभ दादरा नगर को सदियों तक मिलेगा यहाँ के आने जनरेशन को सदियों तक मिलेगा सभा नो उदेश वड़ा प्रधान कार्यक्रम ने सफल आयोजन विविध तैयारियों आवश्यक व्यवस्था पर चर्चा करवाई દરેક પ્રતિનિધિઓને એમના સુઝાવ અને વિચાર પણ જાણ્યા હતા અને આગામી કાર્યક્રમને સર્વોત્તમ રીતે સંપન્ન કરાવવા માટે સહયોગની અપીલ કરી હતી સભામાં વિવિધ પ્રતિનિધિઓએ પણ પોતપોતાની રાય અને સુઝાવ પ્રસ્તુત કર્યા હતા જેને કાર્યક્રમની તૈયારીઓમાં સામેલ કરવામાં આવશે